Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah. Wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. A'udhu billahi samil alim na shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tukatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhal nasu attaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa attaqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham. إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شريك للائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر محترم ناظرین جب ہم نے ان ساری چیزوں کو اچھے طریقے سے سمجھ لیا کہ اسباب محبت محبت کے وہ سارے اسباب جن کی بنیاد کے پر کسی سے محبت کی جاتی ہے وہ بدرج اتم آج صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے اندر موجود ہیں تو یقینی بات ہے کہ سب سے شدید محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے ہونا چاہیے اور اس محبت کا تقاضی یہ ہے کہ آپ کی اطاعت اور اتباع کی جائے دو چیزیں ہیں اطاعت اطاعت کا مطلب ہوتا ہے فرما برداری اور اتباع کا مطلب ہوتا ہے پیچھے پیچھے چلنا پیروی کرنا اطاعت کا لفظ یہ اللہ اور اس کے رسول دونوں کے لئے استعمال ہوتا ہے اس لیے کہ اس میں حکم کو فالو کرنا حکم کی پیروی کرنا پایا جاتا ہے قرآن مجید میں جا بجا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کیجئے لیکن لفظ اتباع یعنی پیچھے پیچھے چلنا یہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے یہ اللہ کی ذات کے لئے استعمال نہیں کیا جاتا اس لیے کہ یہ عقیدے کے خلاف ہو جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں آپ کی نماز کو اس کے بعد اصحاب اکرام اسی کو فالو کرتے اسی کی پیروی کرتے ہیں اس کو اتباع سے تعبیر کیا جاتا ہے جبکہ اطاعت میں صرف حکم کو فالو کرنا ہوتا ہے حکم کو ماننا ہوتا ہے تو یہ فرق یاد رکھئے سورہ نور میں اللہ نے مومنوں کا شیوہ طریقہ کار بیان کیا انما کان قول المؤمنین اذا دعو الاللہ ورسول لیحکم بینم ان یقولوا سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون کہ مومنوں کی بات جب انہیں دعوت دی جاتی ہے انہیں بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف تاکہ وہ ان کا فیصلہ کرے ان کے معاملات زندگی کو حل کرنے کی کوشش کرے تو یہ کیا کہتے ہیں سمعنا واطعنا ہم نے سنا ہم نے مان لیا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں یعنی کامیابی اسی میں ہے کہ جب بھی اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دی جائے تو مومنوں کی زبان سے ایک ہی جملہ نکلنا چاہیے سمعنا واطعنا ہم نے سنا ہم نے مان لیا وہاں سمعنا وعصینا نہیں جس طرح کہ یہودیوں نے کہا تھا کہ ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی سمعنا وعطانا ہونا چاہیے قرآن میں ہر جگہ مومنوں کی یہی صفت بیان کی گئی ہے اتباع کا فائدہ کیا ہے قرآن مجید سورہ آل عمران میں بیان کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو میری اتباع کرو جس کے نتیجے میں اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا وہ یقیناً بڑا بخشنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے یہ کن لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے یہ دراصل اہل کتاب جو دعویٰ کرتے تھے کہ ہم اللہ سے بہت شدید محبت کرتے ہیں
तो कहा जा रहा है ठीक है, अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत करना है तो अल्लाह ने उस मोहब्बत को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा से मशरूत करा दिया है कि नबी की इत्तेबा होगी तो अल्लाह की मोहब्बत मिलेगी वरना नहीं मिलेगी। अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो नबी की इत्तेबा करो। इत्तेबा के दो बड़े फ़ायदे, पहला फ़ायदा ये है कि अल्लाह की मोहब्बत मिल जाती है, यानी अल्लाह हमसे नफ़रत नहीं करेगा, अल्लाह हमारे पर रहमतें नाजिल करेगा, अल्लाह हमारे पर अजाब नाजिल नहीं करेगा। अब इससे बेहतर ज़िंदगी क्या हो सकती है कि रब राज़ी हो जाए, अल्लाह हमसे मोहब्बत करने लग जाए, उस इंसान की ज़िंदगी सबसे बेहतर बन जाती है। वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, और तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। इससे बढ़कर क्या चीज़ चाहिए? एक तो अल्लाह की मोहब्बत और दूसरे गुनाहों से मगफ़िरत, दोनों अजीम चीज़ें इंसान के हवाले की जाती है सिर्फ नबी की इत्तेबा, नबी की पैरवी की बुनियाद पर। इतना बड़ा और अहम मसला है, और ये कब आसान होगी? जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत शदीद होगी। यही वजह है कि असाबे किराम के अंदर हम देखते हैं कि इत्तेबा का जज्बा कितना परवान चढ़े हुए था, किस किस अंदाज में, किस किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा और पैरवी करते हैं हर हालत में। यहाँ तक कि कुरान मजीद बयान करता है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत और आपकी ख्वाहिश के मुताबिक क़िबले को तब्दील कर दिया गया, और ये बात उन लोगों को हालत नमाज में मालूम हुई, तो नमाज की हालत में ही उन्होंने अपने क़िबले को तब्दील कर दिया। ये है अंदाज इत्तेबा। औरतों का आलम ये था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ख़वातीन बीच रास्ते से जा रही हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम बीच रास्ते से ना चलो, इसलिए कि यहाँ मर्दों से इख्तलात होता है। अलैकुन नबी हाफात तरीक, बल्कि तुम्हें रास्ते के किनारों से चलना चाहिए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है कि उसके बाद ये ख़वातीन इस अंदाज़ से चला करती थीं कि उनकी एबा, उनकी चादरें और उनके बुरके ये दीवारों से टकरा जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा, इताअत और फरमाबरदारी का जज्बा इस अंदाज़ में उन लोगों के अंदर मौजूद था। इत्तेबा की चंद दलीलें मैं आपके सामने पेश करूं, ताकि असहाबे किराम की तरह हम भी ईमान लाए और उसी तरह हम भी इत्तेबा करें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। असहाबे किराम के ईमान को हमारे लिए मेयार करार दिया गया, जिस अंदाज से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी नबी की इत्तेबा और इताअत और फरमाबरदारी की, वही हमारे लिए मिसाल है। कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, फ़इन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बि फ़क़द इहतदौ, कि अगर लोग उसी तरह ईमान लेकर आए जैसा असहाबे किराम ईमान लेकर आए तो उन्हें हिदायत मिलने वाली है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल अशरे माबे एक रिवायत को नकल किया हज़रत अनस रदी अल्लाह तआला से, ये कहते हैं, कुंतु अस्की अबा उबैदता व अबा तलहता व उबै इब्न काब मिन फदीख ज़हब व तमर, कि मैं हज़रत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाह तआला, हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला और हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला, इन तीनों को कच्ची पक्की खजूरों की शराब पिला रहा था। फ़जा अहम आतिन, अचानक एक आदमी आया और कहने लगा, इन्नल ख़म्र क़द हुर्रिमत, के शराब को हराम करा दिया गया है। हालत नशा में थे। हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला ने फ़ौरन कहा, क़ुम या अनस फ़अहरिक़हा, फ़अहरक़्त हुआ, अनस उठो, शराब के मटकों को तोड़कर शराब को बहा दिया जाए। मैं फ़ौरन उठा, तोड़कर शराब के मटकों को बहा दिया। असहाबे किराम के अंदर आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा का जज्बा कितना था, जब आपका हुक्म आ गया फ़ौरन इताअत फरमाबरदारी का मुजाहरा किया आपकी इत्तेबा की। और कौन कौन लोग थे? ये तीन बड़े असहाबे किराम, हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला, हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला और हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला। हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अंसार में बागात के एतबार से सबसे बढ़कर थे, मालदार तरीन आदमी, और इन लोगों को शराब के लिए बियर शॉप के पर जाने की ज़रूरत नहीं, अपने घर में बनाते वहीं पिया करते थे। और पिलाने वाला कौन, साकी कौन था? हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम। इतने बड़े बड़े अजिल्ला असहाबे किराम वहाँ मौजूद थे। अब देखिए कि इन तीनों सहाबा, हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला ने कौन, अमीन वहादिल उम्मा, इस उम्मत के सबसे अमानतदार आदमी, नजरान के ईसाई जब आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में उन लोगों ने मुबाहसा किया, बात मुबाहले तक पहुंच गई,
लेकिन उनके बड़े आदमी के समझाने की वजह से वो सुलह के पर राज़ी हो गए और कहा कि हम जिजिया देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करेंगे। कहा कि ठीक है, तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए एक ईमानदार अमानतदार आदमी का इंतखाब कीजिए जो आपके पास हमारा जिजिया लेकर पहुँचा दे। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है, कल तुम्हें एक आदमी दिया जाएगा। असहाब इकराम चेमागोइयाँ चालू थी कि कौन है जो इतनी बड़ी जिम्मेदारी को निभाएगा, किसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पोस्ट के ऊपर नाफिस करेंगे। सुबह के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि जाओ और इन लोगों के जिज़्ये को वसूल करके लाओ। जब वो जाने लगे तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अमीन हादिल उम्मा, ये मेरी उम्मत के सबसे अमानतदार आदमी है, ये हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। वहाँ बैठे ड्रिंकिंग चालू थी और हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बेहतरीन कारी कुरान, कुरान की सबसे अजीम आयत आयतुल कुर्सी को तलाश करने वाले, उसका सही जवाब देने वाले यही थे। आज जिनका नाम लेकर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, जैसा कि बुखारी किताबु तफसीर में है कि मेरे इस बंदे के पर कुरान मजीद की सूरह सूरह बय्यिना की तिलावत की जाए, इतना बड़ा एहसास था। तीनों बेटे वहाँ शराब पी रहे थे, उतने में एक आदमी आकर कहता है कि शराब को हराम करा दिया गया, फ़ौरन छोड़ दिया। और यही तरीका सबसे बेहतर तरीका है किसी भी नशे की चीज़ को छोड़ने का। इंसान एतिकादी तौर पर, नफ्सियाती तौर पर जितने मजबूत तरीके से इनको छोड़ेगा उतनी आसानी से छूटेगी। और ये बात भी याद रखिए, गुनाह के छोड़ने का मुहर्रिक अल्लाह का खौफ, नबी की इत्तबा होनी चाहिए। बसा औकात हम ये देखते हैं कि अगर किसी पेशेंट को, किसी मरीज़ को डॉक्टर ये कहता है कि अगर तुमने शराब नहीं छोड़ी या बीड़ी पीना, सिगरेट पीना तर्क नहीं किया, तुम्हारी जान चली जाएगी, तो उस डर की बुनियाद के पर वो छोड़ देता है, तो क्या ऐसे शख्सों को नेकी मिलेगी, सवाब मिलेगा? नहीं। इसलिए कि गुनाह छोड़ने की वजह डर और खौफ था कि मेरी जान ना जाए। उसका असल मुहर्रिक अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा नहीं थी। मुहर्रिक रीज़न जो होगा उसी बुनियाद के पर सवाब मुरतब होगा। इबादत में देखी, जैसे नबी को देखा फौरन अपने अंदाज़ को तब्दील कर दिया। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत को किताबु सलात में नकल किया, हज़रत अबू सईद अल-खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, ये कहते हैं बैनमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली बि असहाबी, कि एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाबे किराम को नमाज़ पढ़ा रहे थे, इद खलअना अलैहि फवदअहुमा अन यसारी, कि अचानक आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जूते उतारे और बाएं जानिब रख लिए। फलम मारा दालिकल कौम अलकौनी आलम, जब लोगों ने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जूते उतार लिए हैं, तो सारे लोगों ने अपने जूते उतारे और रख दिए। फलम मक़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाता, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नमाज को मुकम्मल किया, कौल मा हमलकुम अला इल्क़ाइनी आलिकुम, किस बात ने तुम्हें इस काम के करने के पर आमादा किया। सवाल इस तरीके से भी किया जा सकता था, लिमादा अलकई तुमने आलाकु, तुमने अपने जूते क्यों उतारे? लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल क्या किया, मा हमलकुम अला इल्काइनी आलिकुम, किस बात ने तुम्हें अपने जूतों को उतारने पर आमादा किया, यानी दिली आमादगी थी, दिली चाहत थी उस काम के करने के लिए। तब असहाबे किराम ने कहा रईना का अलकैतना अलैका फअलकैना नियालना, के अल्लाह के रसूल हमने आपको जूते उतारते हुए देखा तो हमने भी अपने जूते उतार दिए, हमें इस बात की क्या ज़रूरत थी, बस आपका एक अमल हमारे सामने आ गया, हमने चुपचाप उसके पर अमल कर लिया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन जिब्राईल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतानी फअखबरनी अन्न फीही मा क़दरन अव क़ाल अदन, कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और कहा कि मेरे जूतों में गंदगी लगी हुई थी या तकलीफदा चीज़ थी, इस बुनियाद के पर मैंने उतार दिया। उसके बाद आपने कानून लोगों को बताया कि तुम में का जो शख्स नमाज अदा करने के लिए आए तो उसे अपने जूतों को तलाश कर लेना चाहिए, चेक कर लेना चाहिए, अगर उसमें कोई गंदगी या तकलीफ़ देने वाली चीज़ हो, फलियम सहु वलयुसलफ़ीमा, उसे अच्छे तरीके से रगड़ ले, साफ़ कर ले और उसी के अंदर उसको नमाज पढ़ लेना चाहिए। यह हदीस बता रही है कि सहाबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे जिस अंदाज के करते हुए देखा चुपचाप उसके पर अमल किया, कोई चेमगोइयां नहीं, फौरन जिस चीज़ को नबी के अंदाज में पाया
उसी के अंदाज में अपने आप को ढाल लिया, उसी रंग में अपने आप को रंग लिया। उनके लिए चीज़ें बेमाना थी, किंतु परंतु ऐसा क्यों ऐसा क्यों? नबी ने कहा, चुपचाप उसको मानने के लिए तैयार हो जाते थे। नबी का नाम जहाँ आ गया, खामोश इख्तियार कि अब इसके बाद सवाल करने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह जाती है। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने एक दूसरी रिवायत को नकल किया, हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला से कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिंबर के पर तशरीफ़ लेकर आए, दौरान खुतबा आपने ये कह दिया, इजलिसु, बैठ जाओ। अब इस बात को हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला जो मस्जिद नबी में दाखिल हो रहे थे, दरवाजे पर ही थे, वहीं पर सुन लिया। वहाँ सुनने के बाद क्या किया, चुपचाप उसी जगह के पर बैठ गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौरान खुतबा देखा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने वहीं पर बैठे हुए हैं, तो कहा कि तआल या अब्दुल्लाह इब्न मसूद, अब्दुल्ला बिन मसूद अंदर आ जाओ। तब वो अंदर आए। ये उन लोगों का अंदाज इत्तेबा था, किसी भी किस्म का कोई सवाल कोई एतराज़ नहीं किया करते थे। जैसा आपने कहा, जिस अंदाज से कहा, चुपचाप उसको मानने के लिए तैयार। और उसके बाद ताबेईन को भी वही तरबियत असहाबे किराम ने दी थी। चुनांचे एक बहुत मशहूर रिवायत है हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला से मुतालिक है कि जब इनसे एक ताबेई ने सवाल किया, किसके बारे में, बिज्जू के बारे में, बैजर लोमड़ी की शक्ल का एक जानवर, उसके बारे में उन्होंने सवाल किया कि क्या मैं उसको शिकार कर सकता हूँ, तो उन्होंने कहा कि हाँ। तो उन्होंने कहा मज़ीद इस्तफसार करते हुए, आकुलूहा, मैं उसको खा सकता हूँ, कहा कि हाँ खा सकते हो। उसके बाद उन्होंने जो सवाल किया कि अकालहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि क्या ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है, तो कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल ने कही। खामोश, यानी जहाँ नबी का नाम आ गया, नबी की सनद आ गई, उसके बाद सवाल करने की गुंजाइश नहीं रह जाती। अब वहाँ एतराज़ आपको नहीं करना है, अब नबी की मुखालफत नहीं करना है, सवालात के ज़रिए उस बात को बिगाड़ने की कोशिश नहीं करना है। ये ख़राबी बनी इसराइल के अंदर थी, जिसकी वजह से गुमराह और तबाह बर्बाद हुए। मशहूर वाक़या है गाय के ताल्लुक से कि जब बनी इसराइल का एक शख्स कत्ल कर दिया जाता है, कातिल का पता नहीं लग रहा था, तो ये लोग अपने वक्त के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि इस मसले का हल निकालिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहु बकरा, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि एक गाय को ज़बह करो। चुपचाप उन्हें मान लेना चाहिए था, यही कहना था समय ना वाताना, हमने सुन लिया, हमने मान लिया। लेकिन उन्होंने इस अंदाज को नहीं अपनाया, बल्कि क्यूरिया निकालना शुरू कर दी। कहा कि वो कितनी बड़ी होना चाहिए, उसका रंग कैसा होना चाहिए, मुख्तलिफ किस्मों के सवालात। जैसे जैसे उन लोगों ने सवालात बढ़ाना शुरू किए, उन लोगों के मसाइल भी पेचीदा होना शुरू हो गए। तो हमें इस तरीके से, इसी को कुरान मजीद कहता है समय ना वासना, कि उन लोगों ने सुना और नाफरमानी की, चुपचाप उसके ऊपर अमल करना चाहिए था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं, युबय्यिलना माही, आप हमें वाज़े कीजिए कि वो कैसी हो। क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये हुक्म वाज़े नहीं था कि एक गाय को चुपचाप पकड़ कर ज़बह करते और उसके बाद तुम्हारे कातिल का पता लग जाता? लेकिन उन लोगों ने ये एक तरीका नहीं अपनाया, बल्कि सवाल किया, युबय्यिलना माही, समझ में नहीं आ रही, ये बात क्लियर नहीं है, कॉम्प्लिकेटेड है। उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के बारे में शकूक और शुबहात पैदा किए। ये इताअत और फरमाबरदारी इत्तेबा के बिल्कुल ख़िलाफ़ अमल है। इसलिए बनी इसराइल के इस तरीके से बचने की हमें तलकीन की गई है। अगर हम इस तरीके को अपनाते हैं तो मसाइल हमारे लिए पेचीदा होते जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमसे पहले जिन लोगों को तबाह बर्बाद किया गया, कसरत सवालिही मुख्तलिफी मला अंबियाही, वो अपने नबियों से बहुत सवाल करते थे और अपने नबियों से इख्तलाफ भी बहुत किया करते थे। इस वजह से अल्लाह ने उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया। तो अगर हम भी अपने नबी से बहुत सवाल करेंगे, वाज़े चीज़ों के आने के बाद भी पूछने की कोशिश करेंगे और इख्तलाफ करने की कोशिश करेंगे, तो ये हमारी हलाकत और बर्बादी का ज़रिया है। जबकि इत्तेबा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों को चुपचाप मान लेना, इसी के अंदर हमारी खैर है, इसी के अंदर हमारी भलाई है। कुरान मजीद वाज़े कहता है कि वमा आताकुम रसूल फ़खुदो, नबी जो भी तुम्हें दे चुपचाप ले लो, वमा नहाकुम अन फंतहु, मना कर दे चुपचाप रुक जाओ। वहाँ किसी किस्म का सवाल नहीं होना चाहिए, कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए, मना कर दिया गया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला, एक बड़ा प्यारा जुमला है जो इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा और पैरवी के ताल्लुक से कहा था।
जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल हज के अंदर नकल किया। जब ये काबतुल्लाह गए, हजर अस्वद को बोसा दिया, उसके बाद उन्होंने कहा वल्लाही इन्नका लअअलमु अन्नका हजर, अल्लाह की कसम मैं तुम्हें जानता हूँ कि तू एक पत्थर है, ला तदुर वला तनफा, ना तो हमें नुकसान पहुँचा सकता है और ना नफ़ा देने की सलाहियत तेरे अंदर है। वलौला अन्नी रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिलुका मा क़ब्बलतुका अबदा, कि अगर मैंने तुझे अपने नबी को बोसा देते हुए ना देखा होता, तुझे बोसा नहीं देता। तो हजर अस्वद को जो बोसा दिया जाता है, नफ़ा नुकसान इबादत के लिए नहीं है, बल्कि सिर्फ इस वजह से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बोसा दिया है या इस्तेलाम किया है। यानी अगर हम उसको बोसा नहीं दे सकते तो दूर से इशारा करके अपने हाथों को चूम ले, उसे इस्तेलाम कहते हैं। इत्तेबाए यानी नबी ने जो किया है चुपचाप हमें वो काम करना है, वहाँ किंतु परंतु का सवाल पैदा ही नहीं होता। जो आपने किया चुपचाप उसको करना है, यही मामला नमाज का है। नमाज के बारे में इतने सारे इख्तिलाफात बेमाना हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला कहा सल्लु कमा रअयतुमुनी उसल्ली, नमाज ठीक उसी तरीके से अदा करो जिस तरीके से तुमने मुझे पढ़ते हुए देखा है, बात ख़त्म हो जाती है। हमें किसी और की नमाज से क्या लेना देना, जो नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है वही नमाज हम अदा करेंगे। जब इस तरीके से आपकी इताअत फरमाबरदारी की जाएगी तो इसका लाजमी नतीजा ये है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस के अंदर बयान किया गया है कि मन अतानी दखल अलजन्ना व मन असानी फ़कत अबा, कि जो मेरी इताअत करेगा वो अल्लाह की जन्नत में जाएगा और जो मेरी नाफरमानी करेगा वो जहन्नम में जाने वाला है। तो इताअत अल्लाह की जन्नत तक लेकर जाने का रास्ता है और नाफरमानी ये जहन्नम की तरफ ले जाने वाले रास्ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही मशहूर हदीस इत्तेबा के ताल्लुक से, जिसे इमाम इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब के मुकद्दमे के अंदर नकल किया है कि कैसे इत्तेबा करना चाहिए। इत्तेबा करते वक्त तो मुख्तलिफ रास्ते, मुख्तलिफ राहें और मुख्तलिफ शकूक और शुबहात की बातें निकलती हैं, तो हमें उससे कैसे बचना चाहिए ये बहुत ज़रूरी है। चूँकि वक्त हो चुका है इस एपिसोड के अख्तिताम का, इंशाल्लाह हम उस हदीस को लेकर आइंदा एपिसोड में आपके सामने पेश होने वाले हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।